लालू बर्ड्स मार्केट जालेट वर्सेस ओपन मार्केट जालेट की आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों। तो स्टार्ट करते हैं हम वीडियो। मैं हूं आपका दोस्त मुज़क्किर हनीफ और वेलकम टू जंगल वन टेरेस। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे फिंचेस और तमाम चिड़ियों के बारे में जो मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कॉमन फिंच की। कॉमन फिंच का रेट है इस वक्त जाल रेट पर 600 रुपये, जबकि ओपन मार्केट में 800-1000 रुपये सेल किया जा रहा है। बैंगलाइज जो है कॉमन वाली वो दी जा रही है 1200 रुपये जाल रेट पे, जबकि ओपन मार्केट के अंदर तकरीबन 1500 रुपये रेट है। आउल फिंच के अंदर देखा जाए तो इसके अंदर 2500 रुपये पट्टे और बड़ी जो है 5000 रुपये के हिसाब से दी जा रही है, जबकि ओपन मार्केट के अंदर 3000 रुपये पट्टे और बड़ी 6000, 7000, 8000 के हिसाब से दी जा रही है क्वालिटी वाइज। शाफ्टेल के जहां हम बात करें तो कॉमन वाली 3000 रुपये पट्टा और 6000 रुपये बड़ी वाले दी जा रही है, जबकि शाफ्टेल अल्बाइनो 8000 रुपये पट्टा और 10,000 रुपये अल्बाइनो दी जा रही है। तो दोस्तों जहाँ बात फिंचेस की आती है तो जावा भी कहीं पीछे नहीं रहती है। और जावा के बारे में ये देखा जा रहा है कि जावा में लोग मार्केट में जाल रेट पे बहुत कम दे रहे हैं, जबकि ओपन मार्केट में लोग ज़्यादा सेल कर रहे हैं और अपने शेड से भी ज़्यादा सेल कर रहे हैं। जो वीडियोस बनाई जा रही है लोग उनके घरों से जाके शेड से जाके लोग जावा उठा रहे हैं और लोग उसके अंदर ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहे हैं। फिंचेस की बानिस्बत और दूसरी चीज़ों के बानिस्बत लोग जाल पर देना जावा लोगों ने बंद कर दी है। तो अभी जो मैं आपको रेट बताने वाला हूँ ये ओपन मार्केट का है, क्योंकि जाल रेट पर जावा तकरीबन लोग दे ही नहीं रहे हैं। तो ओपन मार्केट में जाल रेट क्या है जावा का वो मैं बता देता हूँ। वाइट जावा जो पट्टा है 1500 रुपये और जो बड़ा है 2500 रुपये। ग्रे जावा जो पट्टा है वो 1000 रुपये और बड़ा जो है 1500 रुपये। इसी के दौरान सिल्वर जो देखा जा रहा है 1500 रुपये पट्टा और 2500 रुपये बड़ा। जबकि फ़ोन जावा जो इस वक्त मार्केट में हॉट आइटम चल रहा है वो 5000 रुपये पट्टा और 9000 रुपये अडल्ट बड़े का है। और ओपल जावा जो है 4000 रुपये पट्टा और 7000 रुपये बड़ा दिया जा रहा है। इसी दौरान अल्बाइनो जो है वो 4000 रुपये पट्टा और 7000 रुपये बड़ा दिया जा रहा है। जबकि कनेरी की बात करें तो कनेरी के भी बहुत सारे शौकीन हैं, तो कनेरी की भी अपडेट में देता चलूँ कि कनेरी जो है 5000 रुपये पट्टा और बड़ा जो है 8000 रुपये दिया जा रहा है। और इसके अलावा क्वालिटी वाइज जो सिंगिंग अच्छी कर रही है, जो अच्छी सिंगिंग कर रही है अलग अलग हैं और जो है उसमें बैक फ्रिल वगैरह और जो क्रिस्टल वगैरह हैं तो वो तकरीबन 10,000 से 12,000 रुपये में भी दी जा रही है। तो दोस्तों ये थी फिंचेस की इस संडे की डिटेल प्राइस। जाल रेट प्राइस भी मैंने आपको बता दी, ओपन मार्केट प्राइस भी मैंने आपको बता दी। तो इसी तरह हर संडे में फिंचेस की और दूसरे जो पैरट्स वगैरह हैं इनकी भी आपको अपडेट देता रहूँगा। इसी तरह की वीडियोस के लिए जाल रेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।